यह जानकारी उन माता पिता के लिए है जिनके बच्चों को बार बार सर्दी खांसी होती है। नमस्कार, मैं डॉक्टर बी बालाकृष्णा, एडवांस चेस्ट सेंटर, शंकर नगर, रायपुर से। बारिश के मौसम में बच्चों को बार बार सर्दी, खांसी, वायरल संक्रमण और गले में खराश और कभी कभी छाती का संक्रमण भी हो सकता है। अगर बच्चों को लगातार खांसी, तेज बुखार, सांस लेने में तकलीफ या खेलते खेलते जल्दी थकान महसूस होना, तो इसे सामान्य सर्दी समझकर नजरअंदाज ना करें। समय पर जांच और सही इलाज आपके बच्चों के फेफड़ों को स्वस्थ रखता है।